সোনার দোকান থেকে গয়না নিয়ে পালালো এক দুষ্কৃতী চলকর ঘটনাটি ঘটছে হাওড়া শিবপুরে দোকানে সিসিটিভি ক্যামেরার চিন্তায়ের দৃশ্য স্পষ্ট ধরা পড়েছে অভিযোগ জিটারের ডায়মন্ড জুয়েলার্স দোকানে প্রথমে ধৃত ব্যক্তি ক্রেতার পরিচয় দিয়ে সোনা গয়না কিনতে আসে কিন্তু গয়না দেখতে আচমকাই সে একটি সোনার লকেট মঙ্গল সূত্র চিন্তাই করে পালায় তারপর ধাওয়া করলেও তাকে ধরা সম্ভব হয়নি এরপর শিবপুর থানায় একটি অভিযোগ দায়ের করা হয়েছে অভিযোগ পেয়ে ইতিমধ্যে তদন্ত শুরু করেছে পুলিশ পাশাপাশি সিসিটিভি ফুটেজ খতিয়ে দেখে দুষ্কৃতীদের শোনা করার চেষ্টাও করছে পুলিশ कल मैंने एक कस्टमर आया बोला हमको लॉकेट लाके, हम पूछा कि यह चांदी के तो बोला सोना के चाहिए हम लॉकर न खोले सोने को लॉकेट दिखाए बोला ठीक है वहां से पैसा गिनने लगा हम किए ओजन करके बोला ठीक है वो रख दिए हम जो स्टॉक बॉक्स निकाले वो देख लिया वो देख लेने के बाद हम स्टॉक बॉक्स से उसको निकल कर वहां रख दिए और जो लॉकेट पसंद किया यहाँ पर हम रखे हिसाब करके उसको बताए बोला ठीक हमको बल एक और पीस चाहिए हम बोले एक पीस और तो नहीं है उ तो बोला नहीं इसमें देखे हैं वो बोला वो बोला वो बोला हम बोला हाथ इधर कहा लगा रहा है उधर बैठो उधर बैठो तो, तो हाथ लगाने कौन बोला है बिक्री है जाओ इतना तो बोल दिए बोला चलो आप गुस्सा होगा ये हो गया हम बोले नहीं गुस्सा होने के बाद तो हाथ लगाने काम करो फिर नेक्स्ट टाइम में बोला चाचा आप एक बार निकाल दीजिए वो बोला फिर मैंने यहाँ से खोल कर दिखाने हम दिखाते-खाते दिखा क्या हुआ फिर आया अंक, अंकल वो वाला जैसे जो बोला वो बोला वो बोला वो फट से इसे हाँ हाथ बढ़ाया लेकर बाबू हाथ तोले लेकिन पकड़ाया नहीं उन्होंने बड़े बाबू जो है आश्वासन दिए हैं कि दो दिन का इंतजार करिए दो दिन का समय दीजिए हमको आपका काम हो जाएगा उनसे आश्वासन मिला उनके असली में